हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme P2 Pro 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आप अपने फोन्स में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते तो गाइस आप कैसे साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, ठीक करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो यहाँ पे गाइस आपको देखिए क्या करना है, वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर देना है। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। एंड यहाँ पे वॉल्यूम्स की बात करेगा इस, तो यहाँ से आप वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा। मीडिया का वॉल्यूम, रिंगटोन्स का वॉल्यूम, नोटिफिकेशन का वॉल्यूम एंड अलार्म का वॉल्यूम। एंड उसके बाद आपको नीचे में रिंगटोन्स दी जाती, नोटिफिकेशन टून्स दी जाती, तो यहाँ से आप सेट कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।